अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हमज़ा और आप देख रहे हैं हमज़ा ऑटो टेक्नीशियन। आज जो हमारे पास गाड़ी है लेक्सस RX 350 है। तो गाड़ी में जो मसला आ रहा है, गाड़ी जो है स्टार्ट होते साथ ही बंद हो जाती है और जब गाड़ी थोड़ी सी गर्म हो जाए तो उसका टेम्परेचर जो है थोड़ा हाई हो जाए तो उसके बाद जो है स्टार्ट खड़ी तो हो जाती है लेकिन मिसिंग करती रहती है। गाड़ी में जो मसला है, कस्टमर का कहना है कि गाड़ी फ्रंट से एक्सीडेंट हुई है, उसके बाद जो है जाके ये मसला है। तो मैं आपको चेक करा देता हूँ गाड़ी स्टार्ट करके कि मसला क्या कर रही है। ये गाड़ी स्टार्ट होते साथ ही बंद हो जाती है, ये आप देख सकते हैं। गाड़ी स्टार्ट होते साथ ही बंद हो जाती है। इसको बार बार स्टार्ट करते रहो और रेस थोड़ी सी रखो तो स्टार्ट रहेगी, लेकिन जो है गाड़ी गर्म होके जो है स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन स्टार्ट खड़ी हो जाएगी लेकिन जो है ना मिसिंग करती रहेगी। गाड़ी जो है जिस तरह गाड़ी को होना चाहिए स्टिल उस तरह नहीं खड़ी होती। तो स्कैनर भी मैंने लगाया, स्कैनर में जो कोई भी कोड नहीं आ रहा इस तरह का स्टार्टिंग के रिलेटेड, सिर्फ ऑक्सीजन सेंसर का कोड आ रहा है। उसका फ्रंट से जब एक्सीडेंट हुआ है तो उसकी जो है ना फ़िल्टर जो है सिलेंसर का बंद हुआ था, वो निकाला है, साफ़ किया, इस वजह से ये कोड जनरेट हो रहा है। तो गाड़ी में जो है मसला, जो मेन मसला है, कस्टमर जो कह रहा है वो मिसिंग का है। तो इसीलिए मैंने इसका सिलेंसर भी नीचे से खोल के चेक किया, शायद सिलेंसर बंद ना हो। सिलेंसर भी अगर बंद हो जाए तो तब भी जो है सेम ही फॉल्ट आता है। तो इसका फॉल्ट ट्रेस करने पे मुझे जो है काफ़ी टाइम लग गया, पूरा तकरीबन एक दिन लग गया। काफ़ी चीज़ें जो है मैंने चेक की है, मैनुअली चेक की है, क्योंकि कोई भी कोड जो है जनरेट नहीं हो रहा। तो फाइनल जो है इसका फ़ॉल्ट जो मुझे मिला है, मैं आपको चल के चेक कराता हूँ, आपको बताता हूँ कि फ़ॉल्ट क्या था, कैसे जो है गाड़ी क्लियर हुई है। तो गाड़ी जो फ्रंट से एक्सीडेंट हुई है, काफ़ी कुछ जो है इसका जो है ना, यहाँ से ये फ्यूल बक्सा वगैरह भी टूटा था और ये सिलेंसर भी जो है ना बैंड होने की वजह से यहाँ से इसकी जो अंदर उसका जो फ़िल्टर आता है, इसके अंदर मिट्टी जो आती है वो भी टूट गई थी। इसकी वजह से भी मैं पहले समझा कि शायद इसका फॉल्ट है। ये सिलेंसर भी लाल हो रहा था, बंद था, इसको भी साफ़ किया लेकिन गाड़ी जो है सेट नहीं आई। तो ये फ़िल्टर भी हमारा टूटा था, ये डब्बा भी, ये भी चेंज किया था गाड़ी का। तो ये डब्बा जो है इसका ओरिजिनल नहीं है, मतलब कि तिजारी है, जो डुप्लीकेट सामान होता है हल्के वाला, वो उन्होंने लगाया गाड़ी को। तो फाइनल जो है फॉल्ट जो है इसी का निकला है, इस डब्बे का ही। तो डब्बे का फॉल्ट कैसा निकला मैं आपको बताता हूँ। आप देख सकते हैं ये इसका जिस पे गाड़ी मसला कर रही है वो वाला है इसका, जो नया इन्होंने लगाया है टूटने के बाद, और ये इसका पुराने वाला है। में सिर्फ मसला फ़र्क सिर्फ इसमें यही आ रहा है कि जो जालियाँ आप पीछे देख रहे हैं, इसके सेंसर के पीछे जो जालियाँ बनी हुई हैं प्लास्टिक की, सिर्फ यही फ़र्क है और कोई फ़र्क नहीं है इसके अंदर। तो इसमें ये भी फ़र्क है, इसका जो है ना पाइप मुकम्मल नहीं है, यहाँ से आता है कटा हुआ है, और ये जो है मुकम्मल पाइप है और जालियाँ बनी हुई हैं, जिसकी वजह से जो है ना गाड़ी जो है हमारी मसला कर रही थी। रीडिंग में जो है, रीडिंग भी जो है इसकी सही नहीं आ रही थी। इसकी मैं अभी अंदर चल के आपको रीडिंग भी चेक करा देता हूँ कि जो सही रीडिंग है वो क्या है, इसकी कितनी रीडिंग होनी चाहिए इसकी, मतलब कि स्कैनर में जो है लाइव डेटा में कितनी रीडिंग शो होनी चाहिए, वो मैं आपको चेक कराता हूँ। और उससे पहले मैं आपको इसकी वोल्टेज वगैरह भी समझा देता हूँ, क्योंकि वोल्टेज का भी पता होना लाजमी है। ये इसकी जो पहली तार आप देख रहे हैं, यहाँ से शुरू करते हैं। ब्लू कलर की जो वायर है पहली, इसमें जो आ रहे हैं 4.8 वोल्ट आ रहे हैं। उससे अगली जो है इसमें 5 वोल्ट आ रहे हैं कंप्यूटर से। उससे अगली जो है
ग्रीन कलर की, हल्की ग्रीन है, इसमें ग्राउंड है। और इससे आगे जो ब्राउन कलर की वायर है इसमें जो है 4.9 वोल्ट आ रहे हैं। तो वोल्टेज जो थे हमारे बिल्कुल ओके थे, सही थे। तो मैं भी इसको स्कैनर को लगा देता हूँ। इसका जो अभी है मतलब कि है गाड़ी का अपना ही डब्बा टूटा था, जिसकी वजह से जो है ना इन्होंने चेंज किया है। तो मैंने गाड़ी वाले से मंगवाया दोबारा, पुराना गैराज से मंगवाया क्योंकि गाड़ी गैराज से आई है। तो इसको लगाते हैं, लगा के चेक करते हैं, रीडिंग भी चेक कराता हूँ आपको कि क्या रीडिंग जो है, सही रीडिंग क्या है, क्या होनी चाहिए गाड़ी में, ताकि आपको पता हो। आपके पास अगर ऐसा फॉल्ट आए तो लाइव डेटा में जाके चेक कर सकते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। बैटरी डाउन हो गई है, बैटरी लगानी पड़ेगी। तो बैटरी डाउन हो गई थी, बैटरी अभी मैंने इसकी कनेक्ट कर दी है। गाड़ी को स्टार्ट करके मैं आपको चेक करा देता हूँ। दूसरे सेंसर पे इसके जो दूसरा फ़िल्टर लगाया है उन्हें, एयर फ्लो का जो इसका बॉक्स है। गाड़ी आप देख सकते हैं स्टार्ट होते साथ ही जो है ना स्टिल अपनी जगह पे रुक गई है। तो इसकी मैं आपको रीडिंग भी चेक करा देता हूँ कि रीडिंग जो है इसकी सही रीडिंग क्या होनी चाहिए। लाइव डेटा में जाके रीडिंग चेक करते हैं। तो ये आप देखते हैं मास एयर फ्लो की रीडिंग। आइडियल पोजीशन पे इसकी रीडिंग है, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल नॉर्मल है। इसकी जो सही रीडिंग है, सही रीडिंग है इसकी, ये रीडिंग इसकी होनी चाहिए आइडियल पोजीशन पे। गाड़ी अभी जो है थोड़ी सी मतलब कि आरपीएम इसका ज़्यादा है, गाड़ी ठंडी है इस वजह से आरपीएम ज़्यादा है। जैसे जैसे गर्म होती जाएगी तो आरपीएम इसका डाउन होता जाएगा। तो ये 16 मॉडल से लेके 18 मॉडल तक सेम ही होनी चाहिए, रीडिंग भी सेम होती है और इसका सेंसर वगैरह सारा जो है सिस्टम सेम ही है 16 से लेके 18 तक। अभी जैसे जैसे गाड़ी जो है टेम्परेचर इसका ज़्यादा हो रहा है, जो गाड़ी जो है मतलब कि रीडिंग जो है कम हो रही है इसकी एयर फ्लो सेंसर की। 7 पॉइंट से शुरू हुई थी 6 तक, और जब नॉर्मल गाड़ी गर्म होए तो इसकी जो रीडिंग है तकरीबन 3 होती है, 3-4 से नीचे होनी चाहिए। तो हमारा जो फॉल्ट फाइनली जो निकला है हमारे इस बॉक्स का ही निकला है, एयर फ्लो बॉक्स का। ये जो उन्होंने ला के लगाया था तिजारी, ये नहीं चला, इस पर गाड़ी जो है स्टार्ट होते साथ ही बंद हो जाती थी। ओके दोस्तों, फॉल्ट जो था हमारा क्लियर हो गया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।